कस्टमर चढ़ जाएगा ऊपर आके। और पूरा कर दो, और करो, चलो कर दो पूरा कर दो। कस्टमर आप याद रखना। आप तो बिल बैलेंस क्यों कर रहे हैं? चुकान नहीं दे रहा है यार। हिल रहा है ये आवाज करता ही है। अच्छा चलते टाइम। अभी इसका चेंज होगा पूरा। आप चलोगे ना पट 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 आवाज आती रहेगी ब्रेक लगाने पे, या फिर जैसे आप रिवर्स गाड़ी देते हो ना एक बार, अगर इसकी सर्विस नहीं करा हुआ सर्विस जैसे ब्रेक जाम हो जाता है ना, गाड़ी खींचता है ना करके आवाज आती है, कैसे आवाज आती है। वेगनआर में ज़्यादा दिक्कत है। कितने नंबर इस पे ना लगाए? 12 नंबर नहीं रखना, पीछे नहीं बोला था नहीं कुछ यहाँ पे रख सकते हैं, लेकिन ज़्यादा ऊपर से रखना वो 5 पे स्क्रैच हो सकता है। पहले वो रिंग निकाल लो पिस्टन वाली, तसल्ली रख थोड़ी। नट खोला है नहीं, पहले उसको निकालेगा। ऊपर वाला भी खोल रहे तो उनको मना कर रहा था उसके लिए। मत घुमाए ना, रहने दे। ये कैलिपर आठ नंबर का लगा, 8 नंबर का 10 नंबर लड़को लगा, पहले से ही बोला था। तो थोड़ा सा खोल दे, पाइप लगा दे। ये जल्दी हो जाएगा। पर ये ना कर पाओगे तो दूसरा ऑप्शन है, ब्रेक का कैप खोलना पड़ेगा। रात का जुगाड़ हो गया। जोर आता है इसको नहीं आएगा। अरे जलाने के लिए बोल रहा हूँ, तब के लिए। प्रेशर कहाँ लग रहा है? इधर आगे देख ना, जस्ट दबाना है, यहाँ पर गैप है, देख देख ले इधर आगे बाइक में भैया आप करना। डिस्प्ले देख इसी पे लग रहा है। जब तक पिस्टन ना आ जाएगा तब तक यहाँ पेपर लगेगा। इसको पूरा बराबर में लेना है अंदर, है ना? बैठ जाएगा, रुक ही जाएगा अपने आप। नहीं कि जितना फट जाए तब तक पूरा नहीं जाए। अब ये पूरा फिक्स आ गया है बराबर। पिस्टन बराबर निकाल लो इस। पिस्टन बराबर चल जाना चाहिए। हाँ बराबर। पिस्टन बराबर निकालेगा ना कैलिपर जब तो मान लेते हैं रात का जुगाड़ हो गया। बिल्कुल जाके चलाऊंगा और क्या करूँगा। 800 इधर का देखो, उससे भी कम दिसे हुए इधर वाले चिपक गए हैं, थोड़ा गैप रहता है। ये रहता है। इसके अंदर वो क्लिप तो नहीं आई? अबे वो क्लिप तो नहीं आई, क्लिप। ये ना नहीं ये अरे यार बार बार 1900 रुपये का काम हो गया ना। एक साइड रहेगी। कारण पूरा नहीं ग्रीस लगा था। एक तरफ का पता चल जाता है ना, जाएगा दूसरी तो पता तरफ पड़ जाएगा करेगी ना। सही होगा। वो तो सेम अच्छा आगे तो सबसे चेंज ये नहीं कि एक साइड का चेंज करो, दोनों सेट ही चेंज होगा पूरा। फिर चेंज करोगे एक लगाना है किसी पूरा हुए सेट आता है एक साथ। किसी हुए 850 इधर 850। इसकी भी ये ब्रेक पैड ब्रेक वाली भी तो जो ज़्यादा ही है, ज़्यादा हो गया। ब्रेक वाली महंगा भी तो है। नया ब्रेक पैड दिखाना। तो वो तो वो ही लाएंगे ना। पार्ट्स कस्टमर का ही रहेगा। ये नया पूरी अपनी है बस। मजदूरी अगर अपन बाहर से कर रहे हैं तो भाई अंदर की तरफ 850 ये ब्रेक पैड बने रहते हैं। 850 करके 850। ये पुराना वाला ये 850 दोनों के। तो फिर वो चारों चेंज करवा लेगा। चारों की नहीं है, आगे आगे ही बता रहा हूँ मैं। पीछे की बात साढ़े करोड़ 1500 मजदूरी है। वही तो बता रहा हूँ मैं। पूरे कर नहीं रहे हैं तो जो कर रहे हैं उसके लिए होगा ना, पूरे थोड़ी लोग यार मजदूरी पे। नितिन भाई आराम से बैठ जाए टिका के।
पत्थर दे दे कि बैठने के लिए। ग्रीस दे दो ग्रीस है उसमें। इस पे खोलो ना, मतलब हवा पहले हवा मार लिया ना कभी भी, तो कैलिपर खोलते ना अपन, तो ब्रेक पैड और कैलिपर हटाना इसको हटा के और ऊपर हवा माटी मार माटी खोलना, फिर मिट्टी आगे में डस्ट का हाइट पे नीचे हट जाएगी। आगे पिस्टन के एरिया में। अब इसकी रिंग है ना, इसकी रिंग कट गई थी इस वाली साइड की, देखो कट गई थी। ये तो रबर वाली रबर वाली है नीचे जो लगती। हाँ, इसका आधा रबर कट गया था इसका, इसलिए चेंज हुई है। मैं नहीं कर रहा हूँ, अब ये पूरी चेंज होगी। पूरी चेंज होगी। कोई डिफेक्ट हो जाता है तो उसका असर तो कैलिपर पे दिख ही जाता है। क्या बोलते हैं इसको? कैलिपर पिन। कैलिपर पिन। ये आवाज की तरफ आवाज आ रही थी, मैं तो कट ब्रेकर भी बता रहे थे ना, स्पीड ब्रेकर तभी आवाज कर रहा था इधर वाला टायर। अच्छा कन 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 बज रहा था ये। महसूस हो रहा होगा ना। नीचे लो भैया ये है। ये रहा। ये एक पैकेट बचा लिया अब आपने। अब ये कितने का जाएगा? नए वाले में दोनों डालने पड़ते हैं, थोड़ा सा बचेगा, इसमें कुछ नहीं बचेगा। सर्विस में आप करोगे ना ग्रीस तो एक पैकेट में काम हो जाता है, उसमें बचाना ना। माल भी तो बचा सकते कस्टमर का। कस्टमर का खुद का बचाओ ना, कस्टमर को बोलो 2 लेके आओ, प्लीज बोले हाँ, 2 मंगाओ, 4 मंगाओ, 4 मंगा लेंगे, एक डाल देंगे। डलता ही है कि ये डलता ही है कि वो तो अपन को पता है, उसको थोड़ी पता है। नया डालोगे ना तब तो 2 लग जाती है, लगभग 1.5 लग जाएगी। सर्विस में आपकी एक ही लगेगी। लेकिन इस रेड वाले को क्या बोलेंगे? कौन सा ग्रीस? कैलिपर ग्रीस, कैलिपर पिन ग्रीस। अब गाड़ी का इंजन और भी चेंज करना है। टाइम है, रुक जा। गेयर सिस्टम में प्रॉब्लम है इसमें। इसका गेयर बॉक्स बाहर निकालना पड़ेगा। इधर मिलेगा ही नहीं, अमेरिका जाना पड़ेगा उसके लिए। 15 लाख रुपए लगेंगे। नई गाड़ी ले आया कौन? गियर बॉक्स खराब हो रहा है। अपन निकल लेंगे, सेक निकालेंगे, फिर इस पेड़ पे रात को लाइट लगाएंगे एलर्जी। ग्रीस वाली थी अभी भी लगा रहे हैं। इसके तो लगाएंगे ना। नितिन भाई तो निकाल लो। पग दर्द करने लग गया है। एक्टिविटी का के रेडी ओम जी सर की है भी गिर जाएगी। इस पे एक्सपेरिमेंट मत करो भाई। क्या कर रहा है? जैक लगा रहा है। बाइक हाइड्रोलिक जैक लगा रहा है। बाइक पे जैक लगा रहे हैं सर, ये गवर्नमेंट का दिमाग है। थोड़ा सा भी क्यों उठाना? तुम्हें चेंज कर देंगे टायर की जगह। वर्कशॉप की नहीं, खुद की गाड़ी के तो वो देखेंगे ना क्या, जब तो मेरा कोई अलग रूप होएगा। ये नई वाली में तो ग्रीस लगा हुआ आता होगा ना रबर के अंदर। ये रबर इसमें कहाँ था? रबर की और पिन के अंदर लगाई है नहीं ना भाई, रबर। लगा हुआ नहीं रबर लगाई है भैया। इसमें ये 2 आते हैं, एक तो रबड़ वाला, एक बिना रबड़ वाला। तो ये रबड़ वाला ऊपर लगता है, नीचे लगता है। नीचे की टाइप लिखा है वो ऊपर। इसमें नहीं है ना रबड़? नहीं है, नहीं है इसमें। इसमें ऊपर वाले में नहीं, नीचे वाले में। दोनों में दोनों में नहीं है। उधर एक में ही था फिर। उधर भी नहीं आया है। नहीं मैं। रबड़ वाले नहीं है।
पच पच हो गया। थोड़ी उसमें मिला दो रन्नी चौड़ देना रबर की खून के आगे जल्द वो दिन आएगा। जाली वाली सुधर जा सुधर। ये इसके अंदर थ्रेड है क्या? ये रबर चढ़ती है इसके अंदर? रेड नहीं है डायरेक्ट ऐसे लग रही है। ऐसे प्लेन है सस्ती है तो स्पोर्ट्स है भाई स्पोर्ट्स लाइक नट लगेगा ना नट एक से दूसरे रेड इसमें है नट लगेगा ना हाँ इसमें उस पे वो ये लग जाएगा इस पे दोनों के बीच चलता रहेगा बन जाएगा आराम से ठीक है लास्ट की ये शायद मेरे साथ किसको भी ले कैसा हो गया जी? तो ले लास्ट करेंगे पीछे वाला भी करोगे क्या? हम करते थे वो तो। अंदर गाड़ी खड़ी है ना उसका कर चले सर टाइट कर दो अभी। वो तो चलती नहीं उसकी करनी नहीं है ब्रेक पर तो चेंज करेंगे क्या? अभी अनिल जी सर आए थे ना उसको ब्रेक ऑयल चेंज कर सकते हैं। ब्रेक पैड क्या चेंज करेंगे उसका? ब्रेक पैड तो बेचारा वैसे ही नहीं गाड़ी टो के लिए वैसे में चला अपने फालतू ही लाए पुराने वाले उसमें लगा दे पे कहीं दुकान से अरे यार ऐसे करना वैसे ही पड़ी रहती है। वो कितने दिन का ज़्यादा ही बड़ा वो भी तो नहीं देखा होगा पता है ना कितने अच्छा आप पहले खोल रखे हो क्या उसे? प्रेशर पूरे पीछे वाले नहीं मिले थे पूरे पे पड़े रबड़ वाले पूरे कैलिपर पे पड़े। अब देखना अब नहीं हिलेगा ही। तुम भाई तुम्हारे को समझा रहा हूँ सीख लो। कभी भी ब्रेक के हाथ मत लगाना हाँ ठीक है हाथ नहीं लगाते चिकन हो जाता है क्वेश्चन कर लेते हैं देख पेट खराब हो जाते हैं। ब्रेक ही नहीं लगेगा ब्रेक स्लिप मार देगा बताया वो लोग ब्रेक पैड लग जाएगा तो ब्रेक स्लिप मारेगा फिर क्या करेगा बेचारा। तो 4 चक्के मारे एक तो से निकलते ही गलती से लग जाए तो साफ कर दूंगा वही से 4-5 चक्के मारे एक तो से निकलेगा ही ना।